इसमें हम क्या करेंगे अभी, SSD और DVD राइटर के अंदर हम हार्ड डिस्क को डालेंगे, यानी कि इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर। ठीक है, जो हार्ड डिस्क लगा हो उसको DVD राइटर की जगह पे लगाएंगे, इसके अंदर हम SSD लगाएंगे हार्ड डिस्क की जगह पे, यानी कि इसकी स्पीड थोड़ा सा तेज हो जाएगा ये। ठीक है, ये लेनोवो का हमारा लैपटॉप i3 प्रोसेसर है इसके अंदर। हम पहले इसको सी डाउन कर लेते हैं। खोलते हैं हम, पहले के सारे पेज खोल लेंगे। ठीक है, सारे पेज खोल लेंगे आप ओपनर की मदद से। ठीक है, इजली आप खुल जाएगा खूब अच्छी तरह से। ठीक है, अब ये आपका क्या है, हार्ड डिस्क की जगह, जहाँ पे हम क्या लगाएंगे, यहाँ पे हार्ड डिस्क लगाएंगे। ये हमारा क्या ना, DVD राइटर की जगह पे हम हार्ड डिस्क लगाएंगे। ठीक है, तो टूल किट देखना है खुला हुआ। हम हार्ड डिस्क को क्या करते हैं, ये DVD राइटर को हटा देते हैं। अब यहाँ पे हम इसकी मदद से लगाएंगे। ठीक है, पहले तो ये काम करते हैं, हार्ड डिस्क को हमें इसकी जगह करना है। ठीक है, और SSD लगाना है इसकी जगह। तो हम इसे भी खोल लेते हैं। +2 इसे तो खुला ही खींच दो। एक प्रकार के कवरिंग बॉक्स है इसकी। ठीक है ना, इसके अंदर इसको खोल के लगा दिया। अब हम इसको फिट करते हैं। हमने फाइनली इसमें लगा दी दोनों चीज़ें। हम इसे पैक करते हैं एक बार, थोड़ा सा चला के ऑन करके देखते हैं कि ऑन हो रहा है कि नहीं। ठीक है, इधर से लगाना है, कोई नहीं, कहीं से लगा दो। इसमें सारे पेज अभी लगानी पड़ेगी। ठीक है, कि फर्स्ट बूट में जाके, या तो आप बायोस में जाके इसकी सिलेक्ट कर लो मेन्यू। ठीक है, क्या कह रहा है, चेक इन मूड चेक करो कौन से मूड को ऑन करा है, कौन से SSD में कि हार्ड डिस्क में। तो हम इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे, विंडो डाल देंगे हम SSD, तो फिर चल जाएगा बकायदा, क्योंकि तभी स्पीड होगा हमारा। ठीक है, तो हम SSD में क्या करेंगे, विंडो डालेंगे। और कौन सा विंडो डालेंगे, 11। अब हम उसे क्या करेंगे, 11 विंडो को इंस्टॉल कर। क्या लिखा है देखो यहाँ पे, कुछ जी कैसे पता चलेगा कि बूट डिवाइस मिसिंग फॉर, क्योंकि इसमें बूट मैंने विंडो तुम्हारा बूट डिवाइस मिसिंग कर रहा है, क्योंकि बूट विंडो है नहीं, हाथ पकड़े नहीं, क्योंकि हमने SSD भी नया डाला है। तब SSD में क्या करेंगे, हम विंडो डालेंगे। ठीक है, तो हम पेन ड्राइव ले लेते हैं। तो नाम मोटे में करते हैं पेन ड्राइव। थोड़ी ऐसे पता चलेगा कि विंडो जा रहा है।
जब बूट डिवाइस सेलेक्ट करोगे ना तो फर्स्ट बूट डिवाइस आपका SSD लेगा। आप कितने GB का लगाए हो, 500 GB का, तो आपको पता नहीं चल जाएगा कि हमारा SSD है। उसमें बताएगा। हाँ बिल्कुल दिखा देगा आपको। चलो दिखाते हैं, आप करके प्रैक्टिकल दिखाते हैं। अभी फिलहाल इसको करते हैं सीख रहा हूँ, ठीक है। बूटेबल पेन ड्राइव बनाते हैं दिया हमने, और इसको हम क्या करेंगे, बूट करेंगे, ठीक है। हम बूट करेंगे स्टडी। ये वाला हमारा आ गया USB SanDisk, दिख रहा है ना यहाँ पे। उसके बाद हम क्या करेंगे, विंडो 11। अब क्या करेंगे, हम इंग्लिश पे सिलेक्ट कर लेंगे अपना, वही यूनाइटेड स्टेट, ठीक है। हम करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट इंस्टॉल। हम 11 विंडो डाल रहे हैं। स्टार्टिंग थोड़ा सेटअप, स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लगेगा। ये SSD है इसलिए बहुत जल्दी हो गया। यहाँ पे आई एक्सेप्ट पे क्लिक करना है, हमने एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद ये हमारा ठीक है। यहाँ कस्टम में जानी है हमें, ठीक है। कस्टम में जाके आपका कितनी, ये वाली हमारा SSD है, ठीक है। आपका हार्ड डिस्क कितने GB का है, 1 TB का। तो हमारा कितना दिखा रहा है, हमारा 500 GB। यानी कि हमारा SSD है, ठीक है। ठीक है। अब क्या है हमारा, देखो ये डिवाइस क्या है ना, हमारा SSD है, क्योंकि हमने 1 TB का लगाया हार्ड डिस्क, और ये हमारा SSD। अभी हमारा क्या ना, इस पर क्लिक करें, इसे 2 पार्टीशन करोगे, एक ही रहने दो, एक रहने तो बाद में करना, ठीक है। न्यू पे क्लिक जाके आप न्यू करो, चाहे एकदम नेक्स्ट कर दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। आप नेक्स्ट कर सकते हो, फिर डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। या तो आप उसे पार्टीशन कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हमारा कॉपी हो गया। अब ये चलेगा, हमारा 100% कंप्लीट हो जाएगा। नाइन्टी 8% हो चुका, 100% हो गया, ठीक है। अब एक बार अपडेटिंग होगा, ये अपडेटिंग होगा तो हम अपना पेन ड्राइव को निकाल लेंगे, हो जाएगा हमारा कंप्लीट विंडो, ठीक है। ये हमारा कंप्लीट हो चुका। एक बार ये रीस्टार्ट होगा 10 सेकेंड में, ठीक है। अब इसके बाद आप पेन ड्राइव निकाल भी सकते हो, चाहे रहने भी तो कोई दिक्कत नहीं पड़ता, ठीक है। इतना तक स्टेप आएगा तो स्टार्टिंग सर्विस। गेटिंग रेडी। Just a moment. विंडो 11। अब कौन सी जगह पे से आप इसको यूज करना चाहते हो भाई, तो इसमें तो यही होता है, इंडिया तो आता नहीं है। अब यहाँ पे इंग्लिश इंडिया से कर लेना बस, आप लैंग्वेज में यहाँ पे आपके वाईफाई कनेक्ट करना है, कनेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे विंडो 11 स्टार्ट हो गया भाई। अब देखो क्या होता है, इन्होंने ये ना क्या किया था, इन्होंने इसमें इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट से विंडो हमने डाउनलोड किया है, ठीक है ना।
तो माइक्रोसॉफ्ट से डाउनलोड करने का मतलब क्या ना, आपको फिर यहाँ पे हमने ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, यानी ईमेल आईडी से रजिस्टर्ड होगा। तो हमने इसमें अपना ईमेल आईडी डाल दिया है। अब क्या है, हमने अपनी आईडी की जगह अपना पासवर्ड डाल दिया, आईडी और पासवर्ड डाला तो अपना ये वेलकम खुल गया। इंटर योर नेम, यहाँ पे अपना नाम डाल सकते हैं। योर नेम और पासवर्ड डालने के बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन में आएगा। क्वेश्चन में आप क्वेश्चन दे सकते हो, क्या क्वेश्चन देना चाहते हो। और आपने दिया अगला क्या, सिटी। बचपन का नाम, 3 क्वेश्चन, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। कर देंगे यस करके, ठीक है जी, यस स्टॉप, एक्सेप्ट कर लिया हमने। हाय, हमारा विंडो ओके हो गया, सारे आपके सेटिंग आ गए टोटल। अब हम आपके इसके ला देते हैं सारे आइकन। अब देखो सीधा यहाँ राइट क्लिक करेंगे हम, माउस के राइट क्लिक, किसमें, पर्सनलाइजेशन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या सर्च करना है, यहाँ पे आप सारी सर्च मार लो आइकन, क्या, पहला वाला देखो ये लिखा, ठीक है, पहला वाला क्लिक करेंगे। उसके बाद आगे यहाँ पे डेस्कटॉप आइकन सेटिंग। अब यहाँ पे आपको जो जो लेना है हमें, तो हमें लगभग सभी लेना है भाई, ठीक है ना, यूज़र भी, कंप्यूटर भी हमारा, कंट्रोल पैनल भी, तो सारे लिख के हम क्या करेंगे, अप्लाई ओके कर देंगे, अप्लाई ओके। हमारा अब सारा आइकन आ चुका होगा हमारे डेस्कटॉप के ऊपर, आगे हमारा सारा आइकन, टोटली आइकन आ गया, ठीक है जी। तो ऐसे आप कर सकते हैं जी, ठीक है ना। तो हमारा ये हुआ विंडो 11 कंप्लीट, हमने विंडो 11 इसमें डाला है टोटली, ठीक है ना। अब हम इसे देख कैसे सकते हैं कि कौन सा विंडो डाला है। हम माई कंप्यूटर पर जाके राइट क्लिक करेंगे, अब फिर प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, तो प्रॉपर्टी में जाएंगे तो हमारा दिखा देगा कि हमारा कौन सा विंडो डाला हुआ है। यहाँ पे सर 8 GB रैम है हमारे, इसके अंदर 64 GB बीट है ऑपरेटिंग सिस्टम इसका, और विंडो 11, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा हुआ रहा, देखो ध्यान से, विंडो 11, ठीक है जी। तो हमारा विंडो इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है बिल्कुल। और ये हमारे देखते हैं एक्टिवेट वगैरह हुआ कि नहीं अपने ऑटोमेटिक, ऑलरेडी एक्टिवेट है हमारा, ठीक है। तो ये हमारा विंडो कंप्लीट हो चुका है। ड्राइवर वगैरह इसमें ऑनलाइन सारा चीज़ अपडेट होके आ जाता है।